अचानक दरवाजे के बाहर से धीरे धीरे रोने की आवाज आने लगी। ये आवाज किसी छोटे बच्चे की थी। वो भागते हुए अभी दरवाजे के पास जा रही थी कि अचानक उनके घर की फोन की घंटी बजी। फोन एक पड़ोस में रहने वाली औरत का था। विनय की पत्नी ने फोन उठाया। औरत ने कहा, जी मैं आपको बताना भूल गई थी, अगर आपके घर के बाहर कोई भी दरवाजा खटखटाए तो दरवाजा मत खोलना। विनय की पत्नी ने कहा कि अभी मेरे घर के बाहर एक बच्चे की आवाज आ रही है जो दरवाजा खोलने को कह रहा है। तभी उस औरत ने कहा, नहीं बिल्कुल मत खोलना, वो असल में एक आत्मा है।